किसी भी फंक्शन को डिलीट करने के लिए मान लीजिए ये MCP एक नंबर पे सेट है और इसको हमें डिलीट करना है, तो सबसे पहले हम पावर ऑफ करेंगे, फंक्शन बटन दबा के रखेंगे और पावर ऑन कर देंगे। ये आ गया 01। इसमें जिस भी हमें नंबर को डिलीट करना हो, मान लीजिए हमें 3 नंबर को डिलीट करना है, डिलीट मत करिएगा, ये 6 नंबर को डिलीट करना है, तो 6 नंबर को यहाँ से फंक्शन की दबाएंगे, फंक्शन की दबाने के बाद रीसेट कर देंगे, इससे वो 6 नंबर डिलीट हो जाएगा।